अल्लाह ने जिंदगी में जो भी नेमत दी है, नेमत का मतलब डॉलर नहीं होते हैं, नेमत का मतलब पैसे नहीं है, नेमत का मतलब आलीशान बंगला नहीं है, नेमत का मतलब खाना और पीना नहीं है। आपका जिस्म सलामत है, इससे बड़ी कोई नेमत हो ही नहीं सकती। आपको क्या लग रहा है ये जिस्म आपका सलामत है, ये छोटी नेमत है? ये आंखें सलामत है, हाथ सलामत है, पैर सलामत है, ये छोटी नेमत है? आपकी जबान चल रही है, छोटी नेमत है? आपका दिल धड़क रहा है रूटीन में, ये छोटी नेमत नहीं है। दिल ज्यादा धड़के फिर भी दिक्कत है, कम धड़कने लगे फिर भी तकलीफ है। जितनी बार धड़कना चाहिए बस उतनी बार धड़कना चाहिए, ज्यादा कम होगा जिंदगी का रूटीन खराब हो जाएगा आपके। हम और आप क्या कहते हैं, अरे साहब क्या करें, हमारी जिंदगी में तो इतनी परेशानी हम तो बता ही नहीं सकते। अरे खुदा के बंदो ना शुक्रो, इतना तो याद करो तुम्हारा जिस्म सलामत है।